देखिए, घर में जंगली प्रकृति के जो पशु पक्षी हैं, शेर है, बाघ है, चीता है, मगरमच्छ है, सांप है या बाज है, इनका चित्र मत लगाइए। आप चाहें तो पशुओं में गाय और हाथी का चित्र लगा सकते हैं और पक्षियों में मोर का चित्र और हंस का चित्र लगाना सबसे ज्यादा बेहतर होगा। जंगली स्वभाव के पशु पक्षियों का चित्र घर में लगाना सही नहीं होगा। फ्री कुंडली विश्लेषण के लिए लिखें फ्री और भेजें नीचे लिखे व्हाट्सएप नंबर पर।